वेलकम टू ध्वनिस किचन। आज मैं इजी एंड हेल्दी पालक पराठे की रेसिपी शेयर करूंगी। पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने 2 कप चॉप्ड पालक ली है। इसे मैंने वॉश करके चॉप कर लिया है। अब इस पालक में हम 1 टीस्पून नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करके हम इसे 3 से 4 मिनट तक ऐसे मिक्स करेंगे तो इसमें से पानी रिलीज होगा। पालक मिक्स होने के बाद हम उसमें 2 कप गेहूं का आटा, हाफ कप चना दाल का आटा, 1 टीस्पून अदरक की पेस्ट, 1 टीस्पून लहसुन की पेस्ट, 1 टीस्पून हरी मिर्च की पेस्ट, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, 1 टीस्पून अजवाइन, 2 टेबलस्पून तेल, 1 टीस्पून गरम मसाला, 3 टेबलस्पून ऑयल। अब इन सबको मिक्स करेंगे। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो आप इसमें रेड चिली पाउडर या हरी मिर्च की पेस्ट ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम मीडियम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। मैंने इसमें हाफ कप जितना पानी यूज किया है। तो अब ये डो तैयार है। इसे हम आधे घंटे के लिए साइड में रख देंगे। थोड़े टाइम के बाद हाथ में थोड़ा सा ऑयल लेके इस डो को मसल लेंगे। अब थोड़ा सा डो लेके हम इसकी लोई बनाएंगे। मैंने थोड़ा सा ड्राई व्हीट फ्लोर ले लिया है। इसे हम कोट करके बेल लेंगे। हम पराठे को पतला ही बेलेंगे। अब हम इसे तवी पर सेक लेंगे। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम रखी है। मैंने 1 चम्मच जितना ऑयल लेके इस परोठे को रोस्ट कर लिया है। ज़रूरत पड़े तो गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई कर सकते हैं। आप इसे रोस्ट करने के लिए बटर और घी यूज़ कर सकते हैं। तो अब ये पराठा तैयार है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये पालक पराठा तैयार है। इसे मैंने दही के साथ सर्व किया है। आप इसे टमाटो केचप और अचार के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और इसे हम 3 से 4 दिन तक एयरटाइट कंटेनर में बंद करके फ्रीज में स्टोर कर सकते हैं। सब्सक्राइब हियर एंड प्रेस द बेल बटन फॉर नोटिफिकेशन ऑन न्यू वीडियोज़।